हाँ जी गाइज, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम एक सप्लीमेंट ब्रांड की बात करने वाले हैं। ये है फिट बाय और उसका आइसोफिट नाम से एक आइसोलेट प्रोटीन है, जिसको मैं पिछले 10 दिन से यूज कर रहा हूँ। तो इसका रिव्यू देने के लिए ही मैं इसको यूज कर रहा था पिछले 10 दिन से। तो आई एम टोटली सरप्राइज कि इसकी क्वालिटी इतनी अच्छी है। जो मैंने पहले यूएस ब्रांड्स वगैरह सप्लीमेंट यूज किए हैं उनसे बिल्कुल मैच करती है। इसकी मिक्सेबिलिटी की बात करें, इसके टेस्ट की बात करें, इसके रिजल्ट्स की बात करें, ऑल आर वेरी गुड। और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ये प्रोटीन आप ले सकते हैं। आप लोग इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके इसको बाय कर सकते हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा।